ધ્રુવની પરંપરામાં આગળ જે રાજાઓની વાત છે એને લઈને આપણે જવું છે પણ એ પહેલાં દસ મિનિટનો વિરામ લઈએ કારણ આજની આપણી સભામાં પંદરમી ઓગસ્ટ છે અને એક નાનકડી દીકરી આવી છે જેની વાણીનો લાભ ખરેખર લેવા જેવો છે અને ઘણી જગ્યાએ રામેશ્વરની અંદર એટલું સરસ બોલે છે કે જ્યારે એની વાણીમાં મા સરસ્વતીનો વાસ હોય રાષ્ટ્રને સંબોધન કરી આ નાનકડી દીકરી એના વિચારોને જાણો કે આ દીકરીના વિચારો કેટલા મહાન છે मैं उस देश के नागरिक हूँ जहाँ दाल दाल पर सोने की चिड़िया को पाया जाता था मैं उस देश के नागरिक हूँ जहाँ अपने भूगोल से पहले ये ब्रह्मांड के भूगोल समझ आता था वर्षों शुद्ध अंग्रेजों ने कार्मी गुलामी मजी मुख धयाबाद पंद्रहवीं अगस्त ओगनीस सौ चौंतालीस ना रोज आपका भारत देश आजाद था અને ઉલ્લાસની લાગણી છે એ પર્વ પર આઝાદીના સંગ્રામમાં યોદ્ધાઓ શહીદો અને માઇનસ ચાલીસ ડિગ્રી તાપમાનમાં અને પંચાવન ડિગ્રી ધગધગતા તાપમાં પોતાનો ફરજ યોદ્ધા નિભાવતા એ શહીદોને જેટલા યાદ કરી એટલા ઓછા છે એમના ચરણોમાં વંદન કરી હું દશલાણા ગામની દીકરી પેટ્રોલ ડિઝમ એટલે કે રાષ્ટ્રભક્તિ વિશે મારા વિચારો રજૂ કરીશ देशभक्ति जब तानाजी माधु छत्रपति शिवाजी महाराज का शिवराज का सपना आपने गंधे पर उठा लेते हैं वो है राष्ट्र भक्ति जब जनसर दादा भारत के रोजगार के सर्जन हेतु अपनी पूरी संपत्ति दान में दे जाते हैं वो है राष्ट्रभक्ति। भारत के कोने कोने में आकाश सोला जगाने के लिए भगत सिंह राजगुरु सुखदेव तीनों इंग्लाब के जिंदाबाज नारे बोलते जाते हैं वो है राष्ट्रभक्ति। एक घर की गरीबी पर लेकर कादिर जी अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ दो दिन पहले जी लेते हैं, वो है राष्ट्रभक्ति। क्या है राष्ट्रभक्ति? राष्ट्रभक्ति बहुत बड़ी संज्ञा नहीं है। राष्ट्रभक्ति सिर्फ वो है नेशन फर्स्ट सेल्फ लास्ट सिद्धांत को आगे ले जाने के लिए हम युवाओं को आगे आना होगा हमको भारत के संग्राम में भाग लेने का मौका नहीं मिला तो क्या हुआ परंतु यहाँ बैठे युवा में जो भी क्षमता है इसमें कुशलता प्राप्त कर भारत को आगे ले जाने में मदद कर सकते हैं अध्यात्म में रुचि रखने वाला युवा धर्म का प्रचार करे शास्त्रों में रुचि रखने वाला युवा सहजनी नायडू बनकर विदेशों में भारतीय संस्कृति का प्रचार करे तकनीक जानने वाला युवा अब्दुल कलाम बने आईटी एनएसजी से बजने वाला युवा नासा के लिए नहीं परंतु इसरो के लिए काम करे हम हॉकी फुटबॉल या क्रिकेट खेले तो उसे भारत के लिए खेले वो हिमाचल दौड़कर नारी का उदाहरण देती हुई मेडल जीते तो उसे भारत के लिए जीते हमारे गांव की हुआ अपनी शक्ति पहचान कर आगे आए और देश हित में नीरज चोपड़ा की तरह भला फेंके रचना ऐसी रची जाए का नोबेल पुरस्कार भारत को मिले

में साहस रखे जो गोवर्धारी बंदर मलेरा पुरुषोत्तम श्री रक्षा करे लक्ष्मी बाई का युद्ध नंगेली का समर्पण पद्मनी का आत्म सीता का संयम जलकारी के दैत्य के साथ-साथ आदि गुरु संकारे जरे माधव ने जरे निबाने जरे पंचम मूलम जगत गुरु श्री कृपालु जी महाराज का ब्रह्म तत्व ज्ञान हो सर्वे संतो निया सर्वे भवन सुखी ना का उदाहरण पेश करके जय श्रीलंका में आपका हो ब्रादरन नेपाल हो अफगानिस्तान में अकाल विकराल

अग्नि जैसा वे जल्दी जल्दी शीतलता जैसे सितर तक तक आबादी वाला देश मेरा पा, फा, मेरा भारत देश है और पूरे विश्व में विश्व गुरु बनकर और सबसे आगे मेरा भारत देश है सभी को एक सोच बनाने की जरूरत है और अपना कर्तव्य पूरी ईमानदारी से निभाने की जरूरत है तू खुद की खोज में निकल तू किस लिए अता से तू चल तेरे वजूद के समय को भी तलाश है चरित्र जब पवित्र है तो क्यों तेरी दर्शाए कोई पापी को हक नहीं के लिए तेरी परीक्षा तू खुद की खोज में निकल तू किस लिए अता से तू चल तेरे वजूद के समय को भी तलाश है अपना खाली एकला नरेंद्र भाई मोदी इतना काम करसे थसे मित्रों પણ આપડા દેશમાં આ સુ આલે છે કે નજરે જોઈ લીવા તમે કહું કે રાશનની દુકાનમાં હાથમાં 20000 નો મોબાઈલ હોય અને 70000 નો બાઈક હોય તે ₹2 કિલો ચોખા લેવા આવે છે એ વો લોકો છે જિસમે હાથ મે આઈફોન બગલ મે પરશ બ્રાન્ડેડ સેન્ડલ અને દિલ્હીની મહિલા કો ફ્રી દે કે સેવા જોઈએ આ દિલ્હીની મહિલા કો ફ્રી દે કે સેવા જોઈએ ઓર और एक युवा वो है जो अपनी और वो अपनी पत्नी को बुलेट में बिठा कर और, और बैंक में ले जाता है और कर्मचारी को पूछते हैं कि माँ का विधान का पेंशन आया कि नहीं सब चीज़ों को छोड़ना होगा और भारत के हित के लिए समय प्रत्यक्ष करना होगा तब जाकर देश विश्वगुरु बनेगा आज हम देखते हैं कि महिला सुरक्षा मामले में चौथे नंबर पे है वो दौर था जब द्रौपदी के पुकारने में कृष्ण आया करते थे आज मोबाइल में विजय उतारने की होड़ लगी है इसलिए सभी को सक्सेस होना होगा और अपनी रक्षा खुद करनी होगी क्योंकि दुर्योधन ने दुशासन ने पक पर बन औरत खड़े कुछ कुतिल काल के अन्यायी है सकुनि से शैतान बड़े कल्यासी कोमल मुरत को कर देंगे पन बेतार तार मन के सारे सुंगार को कर देंगे क्षण में क्षार क्षार रंजन देगा तो रूप धर हर राक्षस ऊपर दुकार प्रहार अरे पानी तक ना मांग सके वो जो तुम पर आंख उठाएंगे तब तुम खुद अपना चेहरा बचा लो कृष्ण कहां तक आएंगे कृष्ण कहां तक आएंगे वो अपनी छोटी बच्ची है ना? इसको बहुत संभाल कर मत रखना इसको दुश्मन भाई दिलाने के लिए सशक्त करना क्योंकि गुदिया जैसे शौक तुम्हारे गुदिया सी बन जाती हो वी प्रसुता होकर भी बलगल क्यों नहीं बहाती हो ए शक्ति स्वरूप आओ तुम जगदंबा के अवतारी हो क्या दुर्योधन क्या दुशासन तू तो स्वयं काल पर भारी हो मात्र को तुम अभिलाषा कोई श्रृंगार पर रोक नहीं तुम कालिका सुपन की मगर वजना क्यों करती हो दालों से चाली डार से चोला चोली जी चोलो चोला चोली चोली में शुंगार पूर्ण नहीं होता मगर बताओ के तलवारों भी क्या रूप अपूर्ण नहीं होता हर रक्त के बीच को रंचंदी का रक्तिम रूप दिखाएंगे तब तुम खुद अपना चीर बचा लो कृष्ण कहाँ तक आएंगे कृष्ण कहाँ तक आएंगे तो आइए हम सब साथ मिलकर हमारे कारी शहर और हमारे गांव गली मोहल्ले को स्वच्छ सुंदर बनाए ये सब हमारे प्रयत्न से होगा कोई ही नहीं होती क्योंकि मुझको एक हरिवंश बच्चन की कविता याद आती है कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती नानी से चिट्ठी जब दाना लेकर आती है चलती दीवालों पर सौ बार फिसलती है चढ़कर गिरना गिरकर कर जाना ना उसे अखड़ता है आखिर मेहनत तो उसकी बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती सिंधियों में चुपिया खोर लगाता है जा जाकर खाली हाथ लौट आता है मिलते नहीं सहरे जी मोदी गहरे पानी पर आखिर मुट्ठी इसकी हर बार खाली नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती असफलता एक चीज होती है इसको स्वीकार करो क्या कमी रह गई देख के सुधार करो जब भागो तो संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम कुछ किए बिना ही जय जय कार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती जय हिंद वंदे मातरम खूब खूब धन्यवाद एक बार दिक्री ने आवनारी पेटी ना दर्शन कराया तमने તો જબરજસ્ત તાળીઓના જેટલા પણ વડીલો છો તાળીઓના થી આપણે એને આશીર્વાદ આપીએ ઘણી બધી વાર કેવું થાય છે કે આપણે આટલી ઉંમરે પણ માઇક જો હાથમાં આવે તો આપણા હાથ ધ્રુજે છે આટલી ઉંમરે આટલા અનુભવ પછી આટલું સાંભળ્યા પછી પણ આપણા હાથ ધ્રુજે છે બોલવાની તો દૂરની વાત આટલી નાની ઉંમરમાં સાત આઠ વર્ષની દીકરી પણ બધા મંત્ર મુગ્ધ કરી દે એવું બોલી અને બહુ જ ઊંડાણથી અને બહુ જ સત્યની વાત કરી એને બહુ જ સાચી વાત કરી જે કથા કહે છે ને એ જ કીધું એને કારણ કે આપણો ધર્મ છે રાષ્ટ્રધર્મ દો એટલે બંધન બંધન નથી ગમતું ને એટલે આપણે કોઈ વસ્તુ સ્વીકારતા નથી સાચી વાત આ છે જીવને સ્વસંધતા અને સ્વતંત્રતામાં બંનેમાં ફર્ક સમજવું પડશે સ્વતંત્રતા અલગ વસ્તુ છે અને સ્વચ્છંદતા અલગ વસ્તુ છે સ્વતંત્રતા રહો પણ સ્વચ્છંદ રહો મા બાપની આજ્ઞામાં ધર્મની આજ્ઞામાં રાષ્ટ્રની આજ્ઞામાં તમામની આજ્ઞામાં રહેવું પડે એ જ વાત આ દીકરીએ કરી અને હું તો કહું છું કે એક વખત એના મા બાપ માટે તાલી પાડો કે જે આટલી મહેનત કરી છે એની મમ્મીને ધન્યવાદ છે નહીં થી એવી યુગ ધારા માટે પ્રાર્થના કે તારી યુગ ધારા તારી એવી વહે ને બેટા કે અનેક એમાં પાવન થઈ જાય એ આવી ધારા તારી વહે એમાં પાવન થઈ જાય લોકો